के हैं ये छोटे छोटे माइक्रोवेव हैक्स। अपनी हर दिन की छोटी छोटी परेशानियां इन माइक्रोवेव हैक से दूर करें। ऑयल फ्री कुरकुरे पापड़ के लिए पापड़ को 30 सेकंड के लिए माइक्रोवेव में रखें। आपका ऑयल फ्री पापड़ तैयार है। जब नींबू से अधिक रस निकालना हो, नींबू को 20 सेकंड के लिए माइक्रोवेव में रखें। ऐसा करने से आप रस आसानी से और अधिक निकाल पाएंगे। अब बिना आंसू बहाए प्याज काटें। छिले हुए प्याज को 40 सेकंड के लिए माइक्रोवेव में रख दें। फिर आसानी से बिना आंसू बहाए प्याज काट लें। गीले चिप्स को कुरकुरा बनाएं। गीले चिप्स 40 सेकंड के लिए माइक्रोवेव में रख दें। चिप्स वापस से कुरकुरे हो जाएंगे। आसानी से उतारें लहसुन के छिलके। 15 सेकंड के लिए लहसुन माइक्रोवेव में रखें और छिलकों को आसानी से उतारें।